हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेमिंग वीडियो। सो गाइस, आज हम लोग दोबारा से लेके आ चुके हैं एक नया गेम प्ले। सो गाइस, जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं कि ये है मेरी ट्रक और मैं अब जा रहा हूँ औरंगाबाद से मुंबई, मुंबई से औरंगाबाद। तो हमें जो मिला है वो हमें ग्रेवल मिला है। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं और इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आज आपके लिए दो गुड न्यूज़ है। चलिए मैं आपको अभी बताता हूँ, पहले चल लीजिए। सो गाइस, सबसे पहले तो आप सब लोग को गुड इवनिंग, क्योंकि मैं शाम के टाइम में वीडियो बना रहा हूँ। सो गाइस, जैसा कि आप सब लोग को पता होगा कि मेरे पास पहले कोई ट्रक नहीं थी, मैं पहले रेंट पे चला रहा था। तो मैं तब फ्रेट मार्केट भी नहीं अनलॉक हुआ था, तो मैंने अब एक न्यू ट्रक ख़रीद ली है। तो उस वजह से मेरा जो फ्रेट मार्केट है वो भी ऑन हो चुका है। सो ये हमारे लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि जो पैसा फ्रेट मार्केट में आता है वो क्विक जॉब में नहीं आता भाई। इसलिए ये मेरे लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। सो गाइस, अगर आप लोग एक इंडियन हैं तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोग को ट्रक गेमिंग वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक करिए। सो गाइस, मैं तो आपको यही रिकमेंड करूँगा कि अगर आपको कोई ट्रक का गेम खेलना है तो आप ट्रक मास्टर इंडिया ही खेलिए, क्योंकि जो इंडियन वाइब ट्रक मास्टर इंडिया में है वो ये ट्रकर ऑफ यूरोप, बिग रिग्स, इन सब में नहीं है। आप ट्रक ऑफ यूरोप तो जानते होंगे उसमें कितना बग होता है, और उस गेम में अभी तक का बग फिक्स नहीं किया गया है। सो उसका अभी तक का बग भी नहीं फिक्स किया गया है। सो गाइस, अभी हम लोग चल रहे हैं महाबालापुर से सोलापुर के हाईवे पे। और जो ट्रकर ऑफ यूरोप 3 है ना भाई, मैं सच बता रहा हूँ, उसमें इतना ज़्यादा ग्लिच होता है आप कुछ पूछिए ना। इतना ज़्यादा बग होता है, क्योंकि मैंने उसको एक ही बार ट्राई किया और एक ही बार मुझे मेरा गेम प्ले पता चल गया। ये देखिए गाइस, कैसे चलाते हैं ये लोग, ये देखिए। अरे एक्सीडेंट हुआ था अभी, चलेगा, लेकिन इसी ट्रक वाले से हुआ था, और वो जो एक पीछे बस चला जा रहा था उससे हुआ था। तो हाँ, मैं कह रहा था कि ट्रकर ऑफ यूरोप 3 में भाई इतना ग्लिच और इतना बग है आप कुछ पूछिए ना। और अगर आप उसका फर्टिलाइज़र वाला जॉब लेते हैं ना तो सबसे घटिया रास्ता है, क्योंकि उस फर्टिलाइज़र वाले रास्ता इतना बेकार है, कुछ पूछिए ना आप। इतना बेकार रास्ता है वो। आपको एक दिन लग जाएगा उसको पार करने में, इतना घटिया रास्ता है वो, इतना ओबड़ खाबड़ रास्ता है। फर्टिलाइज़र का तो अगर आप खेलते हैं ट्रकर ऑफ यूरोप 3 तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप कभी भी फर्टिलाइज़र ना लेके जाएं। देखिए, जब आप खेलेंगे फर्टिलाइज़र जॉब तब आपको पहले नहीं पता चलेगा कि हाँ मेरे साथ, पहले तो क्योंकि हाईवे आएगा, उसके बाद जो आपकी वॉट लगना चालू होगी ना, इतना बेकार रास्ता आता है फर्टिलाइज़र में। तो गाइस देखिए, बातों बातों में आप लोग अब नासिक भी आ गए हैं। बातों ही बातों में अब नासिक भी आ गए। चलिए, पहले तो आपको वहाँ पे एकदम पूरा एकदम हाईवे मिलेगा, और उसके बाद जब आप बाद में जाएंगे ना, थोड़ा सा अगर हाईवे आपने जहाँ पार किया उसके बाद आपके पास दिक्कतें आना चालू हो जाएंगी, क्योंकि हाईवे के बाद इतना बेकार रास्ता है वहाँ पे उसके लिए।
मैं इसलिए आपको यही रेकमेंड करना चाहता हूँ कि आप यही खेलें। सो गाइस, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में के लिए। तब तक के लिए गुड इवनिंग, हर हर महादेव, टाटा, बाय बाय।